अरे इतना पकड़ो, चम्मच पकड़ो। हाँ पकड़ो। अरे नहीं नहीं नहीं, हटा हटा। अरे दवाई ये लेके जा, मिलावट वाला कफ सिरप मैं नहीं पीता। अखिलेश भैया ने बोला है ये बीजेपी का मिलावट वाला कफ सिरप मत पीना, बहुत मिलावट हो रहा है इसमें। एक काम करो, अदरक, सूंठ, लौंग, देसी गुड़ ये सब है तो दो, मैं बीजेपी का मिलावट वाला कफ सिरप नहीं पीऊंगा। ये लो अदरक खा फिर। लाओ अदरक, ये ठीक है। इसको क्या करूं फिर? इसको फेंक दो, अखिलेश भैया ने बोला है ये बीजेपी का मिलावट वाला कफ सिरप है, हटाओ इसको। कल से सुनो, गुड़ देना, अदरक देना और सूंठ देना, लौंग देना, ये सब दो। अरे अदरक बहुत महंगा हो गया। अरे महंगा छोड़ो, जान रहेगी तो महंगा सस्ता देखती हो तुम। ये मिलावट वाला कफ सिरप है, अखिलेश भैया ने बोला है कफ सिरप में मिलावट हो रहा है, लेके जा।